तो चलिए दोस्तों, आज की हम अपनी नई वीडियो चालू करते हैं। हाउ टू मेक मैगी पास्ता इन माइक्रोवेव। तो चलिए दोस्तों, पहले हम एक मैगी पास्ता ले लेते हैं और इसको कट कर लेते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमने मैगी पास्ता कट कर लिया है। अब हम थोड़ा बोल के अंदर वाटर ऐड कर लेते हैं। तो दोस्तों, हम इसके अंदर पानी ऐड कर लेते हैं। हमारे को दोस्तों ध्यान रखिएगा, इसके अंदर बस 1 से 1.5 कप पानी डालना है, इससे ज़्यादा दोस्तों ना डालें। अब हम इसके अंदर अपना टेस्ट मेकर ऐड कर लेते हैं। टेस्ट मेकर को पहले हम काट लेते हैं। देखिए, आप देख पा रहे होंगे टेस्ट मेकर हमने काट के पानी के अंदर ऐड कर दिया है और हम इसको मिक्स कर लेते हैं। तो अब दोस्तों, आपको इसके अंदर मैगी का पास्ता ऐड करना है और इसको भी मिक्स कर लेना है ढंग से। और अब इसको हम माइक्रोवेव में रख देते हैं। तो दोस्तों, हमने पास्ता को माइक्रोवेव में रख दिया है और अब माइक्रोवेव को स्टार्ट कर देंगे 5 से 6 मिनट के लिए। जैसे कि आप दोस्तों देख पा रहे हैं, हम इसको 5 से 6 मिनट के लिए स्टार्ट कर देते हैं। मैंने यहाँ पे 6 मिनट के लिए स्टार्ट कर दिया है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, हमारा पास्ता माइक्रोवेव के अंदर बन रहा है। दोस्तों, हमारा पास्ता बनने वाला है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। वैसे हम अपने पास्ता को बाहर निकाल लेते हैं और प्लेट में डाल लेते हैं। दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे, हमारा पास्ता बिल्कुल रेडी है और हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिए। और अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट डालिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।